Greetings to all my students. I welcome you to my YouTube channel PPS e-learning. I hope you all are doing great. Today let us look at the poem 2, An Elementary School Classroom in a Slum by Stephen Spender. This poem is from the book Flamingo of class 12 CBSE. In this part of video, we are going to have line-by-line explanation with the meaning of difficult words and literary devices. Before reading the poem, we'll know a short introduction of the poet. About the poet, Sir Stephen Harold Spender was born on 28 February 1909. He was an English poet, novelist, and essayist who concentrated on themes of social injustice and the class struggle in his work. In his entire work, he had focused on the people who were underprivileged, and he had written for their social injustice. He was appointed poet laureate consultant in poetry to the United States Library of Congress in 1965. He passed away on 16 July 1995. It was all about the poet. Look at the theme of the poem. The theme of the poem, An Elementary School Classroom, is the plight of poor children living in slums. इस पोएम का जो थीम है उसमें एक एलिमेंट्री स्कूल है, दे इज़ अ प्राइमरी स्कूल क्लासरूम, वहाँ पे प्राइमरी स्कूल के क्लासरूम का एक सीन है, वे इज़ द प्लाइट ऑफ पुअर चिल्ड्रन लिविंग इन स्लम्स, जहाँ पर एक ग्रुप ऑफ पुअर चिल्ड्रन, जहाँ पे गरीब बच्चों का एक समूह है जो स्लम्स एरिया में रहते हैं. ही टॉक्स अबाउट सोशल इनजस्टिस एंड इनइक्वलिटी, और यहाँ पर पोइट जो है वो सोशल इनजस्टिस, जो उन बच्चों के साथ एक अन्याय हो रहा है, एक सामाजिक अन्याय हो रहा है, उसकी बात करते हैं. एंड इनइक्वलिटी, और एक क्लास इनइक्वलिटी मीन्स एक वर्ग, एक समुदाय में जो एक असमानता है, उसकी बात करते हैं. द पोएट स्टीफन स्पेंडर वॉन्ट्स द लाइफ ऑफ द स्लम चिल्ड्रन बी चेंज्ड, और जो पोएट स्टीफन स्पेंडर है वो चाहते हैं कि ये जो स्लम्स बच्चे हैं, जो स्लम एरिया के बच्चे हैं, उनकी लाइफ में कुछ चेंजेज आएँ. He wants their poverty to end, और वो चाहते हैं कि उनकी गरीबता का अंत हो. He wishes them to live in healthier, और वो चाहते हैं कि वो एक स्वस्थ जीवन जिएं, hygienic, जो क्या हो, hygienic हो. And beautiful environment, और एक स्वच्छ और एक hygienic, एक healthier atmosphere में वो जो है अपने आप को आगे बढ़ाएं, ऐसी इनकी इच्छा है, इसीलिए इन्होंने इस कविता को लिखा हुआ है. This was the theme of the poem. Let's read the poem. The title of the poem is An Elementary School Classroom in a Slum. Elementary school, that means a primary school or a grammar school. For a school for young children, especially for class 1st to 8th. And slum, that means a district of a city marked by poverty and inferior living condition. Inferior, that means low condition. We had discussed about the poet, but read again about the poet. Stephen Spender, he was born in 1909 and passed away in the year 1995. He was an English poet and an essayist. Ye English poet the or essayist the. He left a university college. Unhone university college ko chhod diya tha. ऑक्सफर्ड विदाउट टेकिंग अ डिग्री, बिना डिग्री लिए ही इन्होंने जो है यूनिवर्सिटी कॉलेज ऑक्सफर्ड को इन्होंने ड्रॉप कर दिया था. एंड वेंट इन बर्लिन इन 1930, और 1930 में जो है ये बर्लिन गए थे. स्पेंडर टुक अ कीन इंटरेस्ट इन पॉलिटिक्स एंड डिक्लेयर्ड हिमसेल्फ टू बी अ सोशलिस्ट एंड पैसिफिस्ट. स्पेंडर जो है ये इनका बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट था पॉलिटिक्स में, और इन्होंने अपने आप को डिक्लेयर किया कि ये एक सोशलिस्ट है, मतलब ही विल वर्क फॉर द सोसाइटी. एंड पैसिफिस्ट, एंड पैसिफिस्ट मीन ये क्या होगा कि ये वॉर को अपोज करेंगे, ये वॉर के विरुद्ध में रहेंगे, मतलब अ पर्सन हु डिसलाइक वॉर एंड वायलेंस, तो उसे बोलते हैं पैसिफिस्ट. बुक्स बाय स्पेंडर इंक्लूड पोएम्स ऑफ डेडिकेशन, द एज ऑफ बीइंग, द क्रिएटिव एलिमेंट, द स्ट्रगल ऑफ द मॉडर्न, एंड एन ऑटोबायोग्राफी, वर्ल्ड विद इन वर्ल्ड. तो यहाँ पर जो है इतनी सारे इनके जो है राइटिंग वर्क हैं जो इन्होंने लिखा.
In an elementary school classroom in a slum, he has concentrated on themes of social injustice and class equalities. तो इस पोयम के दो थीम हैं. एक थीम क्या है कि सोशल इनजस्टिस, जो स्लम एरिया में बच्चे रहते हैं उनके साथ जो एक सामाजिक अन्याय हो रहा है, एक थीम इसका ये है. एंड क्लास इन इक्वलिटीज, और समाज में कितनी ज़्यादा असमानता है उसके बारे में इस पोयम में बताया गया है. बिफोर यू रीड, हैव यू एवर विजिटेड और सीन एन एलिमेंट्री स्कूल इन अ स्लम? क्या आप किसी एलिमेंट्री स्कूल में गए हैं जो स्लम एरिया में है? व्हाट डज इट लुक लाइक, वो दिखने में कैसा लगता है? तो यहाँ पोयम में एक पिक्चर भी दी गई है. ये एक स्लम एरिया है और यहाँ पे ये मल्टी विंडो एक बिल्डिंग दिखाई दे रही, जिस जो थैस्ड रूफ है ऊपर. तो ये एक स्लम एरिया का स्कूल दिखाई दे रहा है पिक्चर में. तो ऐसे ही स्लम एरिया में जो है एक छोटा सा कोई घर होता है जहाँ पर बच्चे जो है कलेक्ट हो जाते हैं और वहाँ पर बच्चों को पढ़ाया जाता है. लेट्स रीड द पोयम. फार फार फ्रॉम गस्टी वेव्स दीज चिल्ड्रंस फेस लाइक रूटलेस वीड्स, the hair torn round their pallor, the tall girl with her weighed down head, the paper seeming boy with rat's eyes, the stunted unlucky heir of twisted bones reciting a father's gnarled disease, his lesson from his desk, at back of the dim class one unnoted sweet and young, his eyes live in a dream of a squirrel's game in a tree room other than this. So far, far, far word is repeated here to lay stress on the distance that is very far away. तो far, far को दो बार यहाँ repeat किया गया है. और यहाँ पे repetition एक device भी है जहाँ पर किसी एक ही line में किसी एक ही line में जब किसी एक word को एक से दो बार लिखा जाए उसका repetition हो तो there is a device of repetition. और रेपिटेशन इसलिए किया जाता है टू ले स्ट्रेस, टू ले इम्फेसाइज, उसमें जो है उसको दबाव डालने के लिए. तो यहाँ पे फार फार मीन्स क्या होता है, फार मीन्स होता है दूर होना. तो वेरी फार अवे मतलब बहुत दूर होना. गस्टी वेव्स, गस्टी वेव्स मीन्स क्या होता है कि जैसे क्या होता है कि स्टॉर्मी वेव्स ऑफ सी, समुद्र की जो है तूफानी लहरें, विच इज़ फुल ऑफ एनर्जी एंड वीगर, जो क्या होती हैं पूरी एनर्जी से भरी होती हैं, पूरा उसमें वीगर होता है, पूरा एकदम जोश होता है. तो ऐसी मतलब वेव्स दीज चिल्ड्रंस फेस, तो ये बच्चे जैसे क्या होता है कि हवा के समुद्र की लहरों में जो एक ऊर्जा होती है, जो एक शक्ति होती है, ऐसा उत्साह ऐसी ऊर्जा जो है उन बच्चों के चेहरों पर नहीं है. तो बच्चों के चेहरों पर जो है कोई एनर्जी नहीं दिखाई देती, कोई ऊर्जा या उत्साह नहीं दिखाई देता है. क्या होता है लाइक रूटलेस वीड्स, मतलब जब ऊर्जा नहीं दिखाई देती तो दे आर वेरी ग्लूमी, वो बहुत ही ग्लूमी बहुत ही सैड हैं. तो चिल्ड्रन फेसेस आर वेरी फार फ्रॉम एनर्जी एंड एंथुजियाज्म, दे सीम वेरी ग्लूमी, वो बहुत ही ग्लूमी दिखाई देते हैं. एंड देर इज़ नो होप और एस्पिरेशन ऑन दियर फेसेस, मतलब उनके फेस पर ना तो कोई आशा की किरण दिखाई देती है और ना कोई उम्मीद दिखाई देती है, एकदम उदासी सी छाई हुई है. लाइक रूटलेस वीड्स, रूटलेस मीन्स क्या होता है कि जिनमें जड़ें नहीं होती हैं, और वीड्स मीन्स क्या होता है अनवांटेड प्लांट्स, जो अनवांटेड प्लांट्स होते हैं जिसको घास पात हम कह सकते हैं. तो ऐसे जो है जो पेड़ होते हैं उनको क्या बोलते हैं वीड्स. द हेयर टॉर्न राउंड दियर पैलर, तो यहाँ पे क्या है कि मतलब उनके जो फेसेस हैं वो क्या है कि बिल्कुल अनटाइडी और रफ हेयर से बिल्कुल जो है कवर्ड है. इट मीन्स क्या द हेयर टॉर्न राउंड दियर पैलर, मतलब पैलर मीन्स क्या होता है कि पेल एंड फेडेड फेस, मतलब उनकी जो है दे आर अंडर नरिश्ड, वो अंडर नरिश्ड हैं, इसीलिए उनके चेहरे पर क्या दिखाई दे रहा है, एक अनहेल्दी पेल है और एक अपीयरेंस जो उनके फेस पे दिखाई दे रही है वो अनहेल्दी है, मतलब पीलापन दिखाई दे रहा है. और उस पीले चेहरों के ऊपर उनके बाल बिखरे हुए हैं. एंड दे आर रूटलेस वीड्स, रूटलेस वीड्स मीन्स क्या होता है कि दे आर अनवांटेड प्लांट्स, मीन्स ये एक्चुअली ये सिम्बॉलिस कर रहा है, यहाँ पर ये एक सिम्बॉलिकल है कि दे आर जस्ट लाइक अनवांटेड ग्रास विच ग्रोज एनी वेयर, जो कहीं भी ग्रो कर जाती है एंड एवरी वेयर कहीं भी ग्रो हो जाती है बिना जो है उसको मतलब कहीं पर जो है उगाए हुए वो कहीं भी उग जाती है वो घास. तो इट सीम्स दैट वर्ल्ड डज नॉट नीड दी चिल्ड्रेन, ऐसा लगता है कि संसार को ऐसे बच्चों की ज़रूरत नहीं है जो स्लम्स एरिया में होते हैं, और ये क्या होते हैं कि अपने आप ही जो है सोसाइटी के एक पार्ट बन जाते हैं. तो दियर लाइफ सीम्स वेरी यूजलेस,
फॉर दिस वर्ल्ड. उनकी उनकी जो लाइफ है वो इस वर्ल्ड के लिए बहुत ही यूजलेस दिखाई देती है, और इसीलिए उनको क्या बोला गया है, रूटलेस वीड्स. इसलिए उनको कहा गया है रूटलेस वीड्स. और उनके हेयर जो है वो अनकॉम्ब हैं बिल्कुल, उनके पेलर फेस पे, देयर पेलर फेस मीन्स क्या होता है कि बिल्कुल फेड और बिल्कुल पीले फेस पर जो है एकदम फैले हुए हैं बाल. तो ये इस तरह से क्या है कि दैट शोइंग द अंडर नरिश्ड चिल्ड्रन, वो अंडर नरिश्ड हैं, उनको जो है प्रॉपर फूड नहीं मिलता है, दे आर रूटलेस, उनका कोई बेस नहीं है, दे आर अनवांटेड प्लांट्स. द टॉल गर्ल विद हर वेड डाउन हेड, और एक जो है वहाँ पर एक टॉल गर्ल है क्लास में जो क्या है, इन द क्लास हुज हेड इज़ बेंट एज सी इज वेरी वीक. अब उसका जो सर है वो झुका हुआ है, जैसे कि वो क्या है बहुत ही कमज़ोर है, तो बहुत ही कमज़ोर होने की वजह से उसका सर जो है नीचे की तरफ झुका हुआ है, वो प्रॉपर जो है बैठ भी नहीं पा रही है. तो दिस इज़ द कंडीशन ऑफ द स्लम्स चिल्ड्रन, जो स्लम्स में बच्चे रहते हैं उनकी कंडीशन को ये एक्सप्रेस कर रहा है. द पेपर सीमिंग बॉय विद रैट्स आइज, पेपर सीमिंग बॉय, पेपर दैट्स अनदर मटीरियल, एंड सीमिंग बॉय मतलब पेपर की तरह, मतलब पेपर की इतना पतला दिखने वाला. तो यहाँ पे क्या है, देर इज़ अ डिवाइस ऑफ मेटाफर. जब हम विदाउट जैसे यहाँ पे लाइक रूटलेस वीड्स, तो इस लाइन में सिमली है सेकेंड लाइन में कि बच्चे जो है वो एकदम रूटलेस है, उनका कोई बेस नहीं है, दे आर अनवांटेड प्लांट्स. तो दे हैव बीन कंपेयर्ड विद द रूटलेस वीड्स, वो अनवांटेड प्लांट से कंपेयर किए गए हैं. लेकिन थर्ड लाइन में द पेपर सीमिंग बॉय, ये यहाँ पर क्या है कि विदाउट एज और लाइक इस लाइन को जो है कहा गया है फॉर द चिल्ड्रन, बच्चों के लिए. दे इज अ बॉय हु वॉज पेपर सीमिंग, वो इतना पतला था जितना कि पेपर. विद रैट्स आइज, अब रैट जो है वो एक अदर एनिमल है, और ये आइज जो यहाँ पे बात की जा रही है वो किसके लिए है, ह्यूमन के लिए है. तो यहाँ पर फिर से जो है मेटाफर है. तो द पेपर सीमिंग बॉय विद रैट्स आइज, रैट्स आइज में भी मेटाफर है और पेपर सीमिंग बॉय में भी मेटाफर है. तो वहाँ क्लास में एक लड़का और रहता है जो कि इतना दुबला है, इतना जो है वीक है जितना कि पेपर. तो मतलब इस तरह लगता है कि जैसे वो क्या है, स्टार्व कर रहे हैं, दे आर अंडर स्टार्वेशन, जैसे भुखमरी में है वो सभी. तो यहाँ पे जो दे इज अ बॉय दैट वॉज वेरी थिन, वो क्या था, बहुत ही पतला था इन द क्लास, एंड ही टू सीम्स एज थिन एज पेपर, और वो इतना पतला था जितना कि पेपर. ही सफर फ्रॉम मे बी मल न्यूट्रिशन एंड हंगर, शायद वो हंगर या मल न्यूट्रिशन से सफ़र कर रहा है. एंड हीज आइज, उसकी जो आइज, रेड साइज मतलब क्या होता है कि ही हैज़ बिग एंड बल्ज्ड आइज, उसकी आंखें क्या थी, बड़ी थी और बल्ज्ड मतलब उभरी हुई थी, लाइक दैट ऑफ अ रैट, जैसे चूहे की होती वैसे उसकी आंखें थी. And there is another student, the stunted unlucky heir of twisted bones, reciting a father's gnarled disease, his lesson from his desk. And there is another student in the class, एक दूसरा भी student है class में जो क्या कर रहा है, he is reciting lesson in his desk, जो अपने desk पर बैठ करके lesson को recite कर रहा है. And he is suffering from a disease of twisted bones. नार्ड डिजीज़ मीन्स क्या होता है कि एक ऐसी डिजीज़ जो क्या है जिसमें बोन्स जो है ट्विस्ट हो जाते हैं, जो ट्विस्टेड मतलब गांठदार या मुड़ा हुआ जो एक शरीर होता है, तो उसका जो है जैसे उसकी अपीयरेंस ऐसी लग रही है जिसकी हड्डी जो है एकदम मुड़ी हुई है, जिसके बोन्स जो है प्रॉपर स्ट्रक्चर में नहीं दिखाई दे रहे हैं. तो ही इज़ रिसाइटिंग हिज फादर्स नार्ड डिजीज़. नार्ड डिजीज़ मीन्स क्या होता है कि डिजीज़ ऑफ ट्विस्टेड बोन्स. तो वो अपने फादर की नार्ड डिजीज़ को जो है रिसाइट कर रहा है, एंड नॉट हिज लेसन इट सीम्स, और ऐसा लग रहा है कि जैसे अपने लेसन को नहीं पढ़ रहा है, बस अपने बॉडी को देख रहा है कि उसकी बोन्स कैसे ट्विस्ट हुई है. तो जो उसको कहाँ से मिली है, जो उसको अपने फादर से मिली हुई है, वो क्या है, हेरिडेटरी है. और एयर मीन्स क्या होता है, एयर मीन्स होता है उत्तराधिकारी, जो किसी को कोई जैसे पेरेंट्स की कोई बिलोंगिंग्स होती है या कोई प्रॉपर्टी होती है, तो ही गेट्स आफ्टर द डेथ ऑफ हिज फादर, तो फादर के मरने के बाद वो प्रॉपर्टी मिलती है. तो ये स्लम्स एरिया के बच्चे हैं, इनके पास कोई प्रॉपर्टी तो है नहीं, तो इनके फादर की जो डिजीज़ है, शायद इनके फादर को भी ऐसे ट्विस्टेड बोन की बीमारी रही होगी, तो वही बीमारी जो है इसको भी अपने पिता से मिली हुई है, और ये उसी को देख रहा है और अपनी किताब या अपने लेसन्स को नहीं पढ़ रहा है. एट बैक ऑफ द डिम क्लास वन अननोटेड स्वीट एंड यंग, हिज आइज लिव इन अ ड्रीम ऑफ स्क्वायरल्स गेम इन ट्री रूम अदर देन दिस. और एक स्टूडेंट वहाँ पे और भी है, एंड ही इज़ वेरी स्वीट एंड यंग, वो बहुत ही जो है प्यारा और बहुत ही छोटा बच्चा है. एंड ही इज़ अननोटिस्ड, वो उसे उसको कोई उस पर ध्यान नहीं दे रहा है. हु इज़ सिटिंग एट द बैक बेंच ऑफ द क्लास, जो क्लास के एकदम पीछे की बेंच पे बैठा हुआ है.
हिज होप्स एंड एस्पिरेशन हैव नॉट येट लॉस्ट एंड ही इज़ फुल ऑफ ड्रीम्स। और यहाँ पर पोएट्री बताते हैं कि उसकी जो जो उसका ड्रीम है, हिज आईज लिव इन अ ड्रीम, उसकी आंखें क्या हैं, बिल्कुल सपनों में खोई हुई हैं। ऑफ ए स्क्वायरल्स गेम, जिसमें वो क्या देख रहा है, ही ड्रीम्स ऑफ ए स्क्वायरल गेम, और वो ड्रीम करता है कि वो कोई गिलहरी जैसे खेलती हैं, पेड़ों पर उछलती हैं, कूदती हैं, दौड़ती हैं, तो एक ऐसे गेम को वो मतलब ड्रीम करता है। एंड ऐसा वो मानता है कि ही इज़ प्लेइंग एट ट्री हाउस, जैसे पेड़ पर कोई घर बना है, उसी में वो जो है उस घर में वो दौड़ रहा है, उस पर पेड़ पर खेल रहा है। इन ट्री रूम अदर देन दिस, और जितने क्लास में जो दूसरे बच्चे हैं उनके कंपैरिजन में वो ड्रीम देख रहा है, एंड दैट अ काइंड ऑफ ट्री हाउस, वहाँ पे जो है ड्रीम में जो है वो देखता है कि कोई ट्री हाउस है वहाँ पर, जहाँ पे वो गिलहरी की तरह से, स्क्वायरल की तरह से कोई वहाँ पर एक गेम खेल रहा है। तो ही इज़ वेरी डिफरेंट फ्रॉम द अदर स्टूडेंट, वो क्या है, जो दूसरे स्टूडेंट हैं उनसे एकदम बिल्कुल डिफरेंट है, और वो अपने एक सपनों में खोया हुआ है। तो इन दिस स्टैंजा द पोएट हैड डिस्कस्ड अबाउट द थ्री चिल्ड्रेन, यहाँ पर तीन बच्चों के बारे में बात किया है। द फर्स्ट वन इज़ पेपर सीमिंग बॉय, एक पेपर सीमिंग बॉय है, और दूसरा क्या है, एक टॉल गर्ल है जिसने अपने सर को झुकाया हुआ है, एंड द थर्ड इज़ स्वीट यंग चाइल्ड, एक छोटा जो है जो बहुत ही प्यारा देखने में एक बच्चा है जो कि ड्रीम्स में खोया हुआ है। सो इट वॉज ऑल अबाउट द थ्री चिल्ड्रेन इन दिस स्टैंजा। ऑन सोर क्रीम वॉल्स डोनेशंस शेक्सपियर्स हेड क्लाउड्स एट डॉन सिविलाइज्ड डोम राइडिंग ऑल सिटीज बेल्ड फ्लावरी टायरलीज वैली ओपन हैंडेड मैप अवॉर्डिंग द वर्ल्ड इट्स वर्ल्ड एंड येट फॉर दीज चिल्ड्रेन दीज विंडोज नॉट दिस मैप दियर वर्ल्ड वेयर ऑल दियर फ्यूचर्स पेंटेड विद अ फॉग। A narrow street sealed in with a lead sky, far far from rivers, caves and stars of words. So in this stanza the poet describes the miserable condition of classroom. अभी फर्स्ट स्टैंजा में पोएट ने जो है बताया बच्चों के बारे में, और अब यहाँ पर क्लासरूम कैसा दिख रहा है उसके बारे में पोएट यहाँ पर डिस्क्राइब कर रहे हैं। तो यहाँ पर क्या है कि ऑन सोर क्रीम वॉल्स डोनेशंस, इट मीन्स क्या कि दीवारों का जो रंग है, जो दीवारों का जो कलर है वो क्या है, सोर क्रीम वॉल्स। तो सोर मीन्स क्या होता है कि बिल्कुल गंदा, यहाँ पर सोर मीन्स क्या होगा, बिल्कुल गंदा, जो बिल्कुल फेडेड है, और क्रीम वॉल्स मीन्स क्या है कि जिसका कलर क्या है, मतलब क्रीम की तरह से है। क्रीम मतलब क्या होता है कि वो थोड़ा सा येलोइस जो है वाइट हो चुका है, तो ये मतलब क्या होता है, गंदे की वजह से उसका जो कलर है, जो वाइट कलर है वो येलोइस में कन्वर्ट हो गया है। तो दीवार का कलर क्या है कि बहुत ही ज़्यादा गंदा और बहुत ही मतलब पीला हो चुका है। शेक्सपियर्स हेड क्लाउड्स एट डॉन, और क्योंकि मतलब पीला इसलिए हुआ है क्योंकि इन दीवारों पर कभी भी वाइट वॉश नहीं हुआ है, कभी भी उसमें जो है पेंट नहीं किया गया है, तो इन दीवारों को भी जो है डोनेशंस मिले हुए हैं। यहाँ पे क्या दिया गया कि डोनेशन में से चैरिटी में ये दीवारें बनी हुई हैं, दान में दी गई कुछ चीज़ें यहाँ पर दी गई हैं। और जैसे कि यहाँ पर पोएट एग्जांपल करता है, जैसे शेक्सपियर्स की फ़ोटो, वहाँ पे एक शेक्सपियर की फ़ोटो है, और वहाँ पे एक जो है क्लाउडलेस एट डॉन, और वहाँ पे क्या है कि एक बादलों से रहित एक आकाश, मतलब जिसमें कोई बादल नहीं है, और शहर में बनी ऊँची इमारतों के चित्र लगाए गए हैं। तो क्लास में क्या है कि शेक्सपियर की फ़ोटो लगी हुई है, जो कि शेक्सपियर्स हेड, मतलब क्या है कि शेक्सपियर्स का हेड आपने देखा होगा कि वो आगे की तरफ बाल्ड है, उसमें जो है बाल नहीं है, और क्लाउडलेट्स एट डॉन, और जो है एक सुबह का मतलब एक जो है सिटी की फ़ोटो वहाँ पर लगाई गई है दीवारों पर, जो क्या है जिसपे कोई बादल नहीं है, तो मतलब एक बादलों से रहित आकाश की फ़ोटो है, और शहर में बनी हुई ऊंची ऊंची इमारतों के चित्र लगाए गए हैं, और टायरोलीज वैली का चित्र है जिसमें कई प्रकार के फूल खिले हुए हैं, और इसके अलावा एक बड़ा जो है मैप भी है, एक वर्ल्ड मैप लगा हुआ है, लेकिन इसमें क्या है कि बच्चे जो है इन चीज़ों पर बहुत अटेंशन नहीं देते हैं, वो बल्कि खिड़की के बाहर जो इनका वर्ल्ड है, मतलब जो एक स्लम एरिया है, जो इनका संसार है, वो इस मैप में मतलब वो इस मैप में नहीं है, और इसीलिए वो जो है बाहर की तरफ देखते रहते हैं। तो यहाँ पर क्या है कि जो चिल्ड्रन हैं, जो क्लास में बैठे हुए हैं, वो जो है क्लास में नहीं रहते हैं,
और वो जो है बाहर की तरफ देखते रहते हैं, बिकॉज दिस चिल्ड्रेन स्टडिंग इन द क्लासरूम एंड विंडोज ऑफ दिस क्लासरूम आर देयर वर्ल्ड, और जो खिड़कियाँ क्लासरूम में लगी हुई हैं वही इनका संसार है, वो बाहर की तरफ देखते रहते हैं। दे हैव नो आइडिया अबाउट द वर्ल्ड विच इज़ शोन इन द मैप, क्योंकि उनको संसार का जो चित्र दिखाया गया है मैप में उससे इनका कोई कंसर्न नहीं, उसके बारे में नहीं जानते, इसलिए उसमें कोई इंटरेस्ट इनको नहीं है। एंड देयर फ्यूचर इज़ फुल ऑफ अनसर्टेनिटी एंड डार्कनेस, क्योंकि उनका जो फ्यूचर है वो क्या है, अनसर्टेनिटी और डार्कनेस में कहीं ना कहीं सिंक हो चुका है, डूबा हुआ है। दे हैव नो होप ऑफ गेटिंग आउट आउट हिज आउट दिस फॉगी एंड डर्टी स्लम, क्योंकि उनको कोई आशा नहीं कि वो कभी इस फॉगी, यहाँ पे फॉग का यूज़ किया गया है, वेयर ऑल दियर फ्यूचर्स पेंटेड विद द फॉग, मतलब उनको कोई आशा नहीं कि वो इस फॉग या डर्टी स्लम से जो है बाहर आ पाएंगे, इसकी उनको कोई आशा नहीं है। दे इज़ नो ओपन स्पेस वेयर दे कैन क्लियरली सी द ओपन स्काई, और वहाँ पे कोई जो है ऐसा कोई नैरो स्ट्रीट सील्ड इन विद लीड स्काई, और जो स्काई है वो पूरी तरह से जो है उसी नैरो स्ट्रीट में जो है कवर्ड हो चुका है। दे लिव इन अ नैरो स्ट्रीट फ्रॉम वेयर दे सी ओनली नैरो पार्ट ऑफ डल एंड ग्रे स्काई, जहाँ पे वो लेड स्काई, लेड मीन्स क्या होता है, ग्रे स्काई, जो स्काई का कलर ग्रे है, सिर्फ उतना ही वो डल और ग्रे स्काई को देख पाते हैं, पूरे आसमान को भी नहीं देख पाते हैं, क्योंकि बहुत ही नैरो लेन में रहते हैं, बिकॉज ऑफ पॉल्यूशन प्रिवेल्ड देयर, क्योंकि वो जहाँ पे रहते हैं वहाँ पे बहुत ज़्यादा पॉल्यूशन है। एंड दैट इज़ वाई दे आर वेरी फार फ्रॉम केप्स, ब्यूटिफुल रिवर्स एंड द वर्ल्ड शोन इन द मैप, और जो ये वर्ल्ड है दिखाया गया है मैप पे, जो ब्यूटिफुल रिवर्स हैं, केप्स टाउन है, ये सब जो यहाँ पर दिखाया गया है, इन सारी चीज़ों से वो बहुत दूर है। दे ओनली कैन ड्रीम ऑफ दैट वर्ल्ड, ये सिर्फ एक संसार के बारे में सोच सकते हैं, नॉट सी और नॉट फील इट, ना तो उसको वो देख सकते हैं ना ही उसको महसूस कर सकते हैं। देयर वर्ल्ड इज़ क्वाइट डिफरेंट फ्रॉम दैट ऑफ विच वॉज प्रोमिस टू दैम, और ये जो है बहुत ही ज़्यादा दूर है। फिर से यहाँ पे पोइट ने रेपिटेशन का यूज़ किया, फार फार फ्रॉम रिवर्स, वो उन नदियों से दूर हैं, कैप्स से दूर हैं, स्टार ऑफ वर्ड्स से दूर हैं, मतलब जो तारों का संसार है, इन सारी चीज़ों से दे आर क्वाइट फार, वो बहुत ही दूर हैं, दे आर वेरी डिफरेंट फ्रॉम दैट ऑफ विच वॉज प्रोमिस टू देम, जो उनके लिए मतलब एक संसार जो उनसे वादा किया जाता है कि किसी भी व्यक्ति को किसी मतलब इस पूरे संसार में रहने का हक है, वो देख सकता है, वो यहाँ नेचर की दी हुई चीज़ों को यूज़ कर सकता है, तो लेकिन वो इस स्वप्न से काफ़ी दूर हैं। दिस वॉज ऑल अबाउट द पिक्चर ऑफ द क्लास। नाउ मूविंग टू द थर्ड स्टैंजा, श्योरली शेक्सपियर इज विग्ड, द मैप इज़ अ बैड एग्जाम्पल विथ सिप्स एंड सन एंड लव टेम्पटिंग देम टू स्टील फॉर लाइव्स दैट स्लाइली टर्न इन दियर क्रैम्ड होल्स फ्रॉम फॉग टू एंडलेस नाइट ऑन दियर स्लैग हीप दिस चिल्ड्रन वियर स्किन्स पीप्ड थ्रू बाई बोन्स एंड स्पेक्टिकल्स ऑफ स्टील विद मेंडेड ग्लास लाइक बॉटल बिट्स ऑफ स्टोन्स ऑल ऑफ दियर टाइम एंड स्पेस आर फॉगी स्लम स्लो ब्लॉट दियर मैप्स विद स्लम एज बिग एज डूम। सो हियर पोएट सेज इट इज़ यूजलेस टू शो दीज चिल्ड्रेन द फोटो ऑफ शेक्सपियर, जैसे क्लास में जो डोनेशन में फोटो हैंग की गई है मैप का एक है, और एक क्लाउडलेट्स मतलब एक ऐसी पिक्चर है जहाँ पे क्लाउडलेस स्काई है, जहाँ पर कोई बादल नहीं है, तो ये सब चीज़ें क्या यूजलेस हैं, इट इज़ यूजलेस टू शो दीज चिल्ड्रेन, इन बच्चों को ये सब दिखाना, ये फ़ोटो को दिखाना बिल्कुल बेकार है, शेक्सपियर की फ़ोटो दिखाना बेकार है, बिकॉज अबाउट द लिटरेरी अचीवमेंट्स, क्योंकि जो है इनके लिए लिटरेरी अचीवमेंट्स क्या है वो यहाँ पे पॉइंट बताते हैं कि मैप जो है एक बैड एग्जांपल है फॉर देम एज दे डोंट नो अबाउट द वर्ल्ड, क्योंकि उनको संसार के बारे में कुछ मालूम ही नहीं है, दे आर कन्फाइंड, वो क्या एक जगह पे बिल्कुल कन्फाइंड किए गए हैं, मतलब एक जगह पर वो बंद हैं टू दिस फॉगी स्लम, और वो क्या है उनका स्लम एरिया है जहाँ पर वो पूरी तरह से कैद हैं, एंड दे कैन नॉट लिव इन दिस वर्ल्ड, और इस संसार में वो रह ही नहीं सकते हैं। With ships and sun and love tempting them to steal, और यहाँ पर क्या है कि ships और sun जो है and love is also a bad example for them, ship हुआ, sun हुआ और love हुआ, ये सब भी उनके लिए क्या एक bad example है, as they could steal things to get or go to such places, क्योंकि मतलब वो क्या है कि इन चीज़ों को, जैसे इन सारी चीज़ें, सन हुआ, शिप हुआ और लव हुआ, इन सब चीज़ें जो है उनको भटकाने जैसा लगता है, मतलब ये इन्हें जो है भटकाने जैसा है, ये ऐसा जीवन जीने के लिए चोरी इत्यादि का सहारा भी ले सकते हैं, क्योंकि ये जो है अगर इनको ऐसा कोई जीवन जीना है तो वहाँ पर वो क्या करेंगे, चोरी करके वो जो है अपने लाइफ को जो है सर्वाइव कराएंगे, तो इन सब चीज़ों के लिए वो जो है
मतलब चोरी करके चोरी का सहारा ले सकते हैं, और क्या कर सकते हैं ये, ऑन देयर स्लैग हीप दीज चिल्ड्रन वियर स्किन पीप्ड थ्रू बाय बोन्स एंड स्पेक्टिकल्स ऑफ स्टील विद मेंडेड ग्लास लाइक बॉटल बिट्स और ऑन स्टोन्स। और ये क्या कर सकते हैं कि ये अमीर लोगों द्वारा फेंके हुए, जैसे चश्मे हुए, पत्थर पर पड़ी हुई टूटी बॉटल हुई, और जो टुकड़े मतलब फेंके होते हैं अमीरों के द्वारा, ये बच्चे उन्हीं चीज़ों को लेकर के मतलब जी सकते हैं। ये बच्चे जो हैं कब्रिस्तान, जो ग्रेवयार्ड है, वहाँ ग्रेवयार्ड में, और मतलब ये बच्चे मतलब एक ग्रेवयार्ड जैसी तंग झोपड़ियों में रहते हैं। इनका जो दिन होता है वो एकदम धुंध से, एकदम फॉग से स्टार्ट होता है और कभी ना ख़त्म होने वाली रात में बदल जाता है, क्योंकि इनके जो मानचित्र हैं वो ऊंचे ऊंचे किस पे हैं, कूड़े के ढेर से प्रिंट हैं, मतलब इनका जो इसलिए इनके जो मानचित्र हैं वो क्या है, ऊंचे ऊंचे कूड़े के ढेर से प्रिंट करना चाहिए। मतलब अगर क्लास में अगर कूड़े का ढेर या ऐसी कोई चीज़ें लगाई जाएँ तो वो इनका एक मैप हो सकता है, क्योंकि ये उसी में इंडल्ज हैं, उसी में जो है इनका जो है जो चाइल्डहुड है वो इसी में कहीं ना कहीं बरीड है। तो जो द मैप इज़ बैड एग्जांपल फॉर देम एज दे डोंट नो दैट वर्ल्ड, जैसे कि इनको मैप के बारे में कुछ मालूम ही नहीं है, वो जो है दे आर कन्फाइंड इन द फ्लॉगी स्लम, वो एक फॉगी स्लम में जो है कन्फाइंड है, दे कैन नॉट लिव इन दिस वर्ल्ड, वो इस वर्ल्ड में नहीं रह सकते हैं। सिप्स सन एंड लव इज ऑल्सो अ बैड एग्जाम्पल फॉर देम, ये सब उनके लिए बैड एग्जाम्पल है, एज दे कुड स्टील थिंग टू गेट और गो टू सच प्लेसेस, जैसे कि वो इन सारी चीज़ों से बचते हैं और इन सारी जगहों पर जो है वो कभी पहुँच नहीं सकते हैं। एज दियर लाइफ्स आर पासिंग इन वेरी स्मॉल हाउसेज, जैसे कि वो एक बहुत छोटे से घर में अपने जीवन को बिता रहे हैं, विच ऑलमोस्ट लुक लाइक कैटाकॉम्स, और जो क्या है कि बिल्कुल कैटाकॉम्स जैसा लगता है, मतलब बिल्कुल एक बरियल ग्राउंड जैसा, कैटाकॉम्स मीन्स क्या होता है जैसा बरियल चैम्बर, और क्रैम्ड होल्स या जो है बिल्कुल एकदम क्रैम्ड होल्स जो होता है, वेरी नैरो प्लेसेस, उस तरह से इनका घर है। देयर डे स्टार्ट्स विद द फॉगी एंड्स एंड एंड्स एज अ एंडलेस नाइट, उनका दिन जो है फॉगी एक बिल्कुल धुंध से स्टार्ट होता है, एंड दैट एंड विद द एंडलेस नाइट, और एक अंधेरे में जा करके ख़त्म होता है। दिल्ली वो ऑन अ हीप ऑफ गार्बेज एंड वेस्ट, वो जो है गार्बेज और वेस्ट के हीप पर रहते हैं। दे आर टू वीक दैट देयर स्केलेटन सीम्ड पीपिंग थ्रू स्किन, और वो इतने कमज़ोर हैं, वियर स्किन पीप्ड थ्रू माई बाई बोन्स एंड स्पेक्टिकल्स ऑफ स्टील विद मेंडेड ग्लास, और वो इतने ज़्यादा वीक हैं, दे आर टू वीक दैट देयर स्केलेटन सीम्ड पीपिंग थ्रू स्किन, जैसे उनका लगता है कि उनकी हड्डियाँ जो है वो स्किन के बाहर आकर के झांक रही हैं। तो मतलब ये उनकी मतलब अंडर नरिशमेंट और अंडर डेवलपमेंट को बताता है कि वो कितने अंडर डेवलप्ड हैं, कितने अननरिश्ड हैं। एंड दे ऑल्सो वियर स्पेक्टिकल्स, वो जो है चश्मे भी पहनते हैं, विच आर डिस्कार्डेड बाई द रिच, जिसको डिस्कार्ड किया गया है बाई द रिच, रिच ने उसको जो है डिस्कार्ड कर दिया, घर के बाहर फेंक दिया, तो ऐसे चश्मों को भी पहनते हैं वो। और दे आर एज अमेंडेड एज बिट्स ऑफ बॉटल लाइंग ऑन अ स्टोन, और वो जो है फेंकी हुई कुछ जो बॉटल होती है उसको जो है मेंड करके लाते हैं, घर में यूज़ करते हैं। देयर टाइम पासिस इन दिस डर्टी पोल्यूटेड स्लम्स, और जो है ये जो डर्टी और पोल्यूटेड स्लम्स है वहीं पर वो अपना जीवन बिताते हैं। एंड सो देयर मैप शुड बी ब्लॉटेड विद एज हाई एंड एज अ बिग अदर बिल्डिंग्स ऑफ द सिटी, इसलिए उनका जो है जो मैप हो वो उस तरह से ब्लॉटेड, मतलब उस तरह से जो है कूड़ों के ढेर जैसा होना चाहिए, एंड जो क्या है कि विद स्लम्स एज बिग एज डूम, जैसे कि जो है मतलब उसका जो मानचित्र हो वो ऊंचे ऊंचे कूड़े के ढेर से प्रिंट होना चाहिए, तो उनके लिए वो क्या है यूजफुल है। अनलेस गवर्नर इंस्पेक्टर विजिटर दिस मैप बिकम्स देयर विंडो एंड दीज विंडोज दैट शट अपॉन देयर लाइफ्स लाइक कैटाकॉम्स ब्रेक ओपन टिल दे ब्रेक द टाउन एंड सो द चिल्ड्रन टू ग्रीन फील्ड्स एंड मेक देयर वर्ल्ड रन एज्योर on gold sands and let their tongues run naked into books and white and green leaves open history their whose language is the sun. So in this paragraph it seems that teachers don't care to teach them. यहाँ पे क्या है कि unless governor, inspector, visitor, तो यहाँ पे क्या है कि ऐसा लगता है जैसे टीचर ही जो है उनको पढ़ाने में बहुत ध्यान नहीं देता है, उनको सिखाना नहीं चाहता प्रॉपरली, एंड टेल देम द रियल मीनिंग ऑफ दैट मैप, कि जो है इस मैप का मतलब क्या है,
अदर थिंग्स, मतलब इसमें क्या और मतलब है। तो यही चीज़ इसमें जो है इस स्टैंजा में बताया गया है कि ऐसा लगता है जैसे टीचर उनको केयर ही नहीं करता, उनको पढ़ाना ही नहीं चाहता अच्छे ढंग से, और इन चीज़ों का रियल मीनिंग क्या है, जैसे मैप का और शेक्सपियर का जो भी पिक्चर लगी है उसका रियल मतलब क्या है उसको बताना ही वो नहीं चाहता है। अनलेस एनी हायर अथॉरिटीज़ लाइक गवर्नर इंस्पेक्टर और एनी विजिटर वुड विजिट स्कूल, जब तक कि अनलेस गवर्नर इंस्पेक्टर विजिटर, जब तक कि स्कूल में जो है कोई गवर्नर या कोई विजिटर या कोई इंस्पेक्टर जो है स्कूल में ना विजिट करे तब तक जो है ऐसा लगता है कि टीचर पढ़ाना ही नहीं चाहता है। दिस विंडोज़ रिमेन दिस डियर वर्ल्ड, और ये जो खिड़कियां हैं क्लासरूम के, क्लासरूम में जो खिड़कियां लगी हुई हैं यही जैसे उनका संसार है, क्योंकि स्कूल में पढ़ाया नहीं जाता है तो वो बाहर खिड़की के बाहर देखते रहते हैं, एंड दे जस्ट रिमेन दियर वर्ल्ड, और ये खिड़कियाँ उनका संसार बन चुकी हैं। नॉट दैट इज़ हंग ऑन द वॉल्स, ये सिर्फ इसीलिए नहीं क्योंकि वॉल पे जो है ये बनी हुई है, बल्कि ये क्या है कि दीज विंडोज़ लुक लाइक कैटाकॉम्स, ये बरियल चैम्बर है उनके लिए, फ्रॉम वेयर दे पीप थ्रू, एक उनके लिए बरियल चैम्बर है क्योंकि वो क्लास में कुछ नहीं पढ़ते हैं और वो खिड़की के बाहर देखते हैं उसी लोकेलिटी, उसी गंदी अनहाइजीनिक लोकेलिटी के बारे में देखते हैं जहाँ पर उनका जीवन क्या है डूबता जा रहा है, जहाँ पर उनकी उनका जो है कोई मतलब डेवलपमेंट नहीं है, तो उसी चीज़ों को वो देखते रहते हैं। नाउ पोएट suggests that these barriers should be broken to bring them out of this slum, otherwise they will be ruined and they will ruin the city as well. और यहाँ पे क्या है कि break open till they break the town, तो इस लाइन का मतलब यही है कि मतलब अगर जब तक कि उनको इन सब चीज़ों से उनको बाहर नहीं निकाला जाएगा और उनको स्लम एरिया से इनको बाहर नहीं लाया जाएगा तो वो क्या होगा, वो अपने आप को रुइन करेंगे और इस सिटी को भी और इस शहर को भी वो रुइन करते रहेंगे, इस शहर को भी नष्ट कर देंगे जब तक कि हम उनको बाहर नहीं लाएंगे। दिस शुड बी ब्रॉड टू द ओपन प्लेन्स, उनको कहाँ लाना चाहिए, एक ओपन ग्रीन फील्ड्स में लाना चाहिए, एंड सो द चिल्ड्रन टू ग्रीन फील्ड्स, इन बच्चों को एक हरे खेत के मैदानों में लाना चाहिए, एंड मेक दियर वर्ल्ड रन एज्योर ऑन गोल्ड सैंड्स, और उनको क्या करना चाहिए, दे शुड लेट देम रन बेयर फीट, और उनको एक नंगे पैर दौड़ने देना चाहिए ऑन द गोल्डन सैंड ऑन बीचेज, और जो समुद्र के किनारे जो बीच एरिया है, जो सैंड है, गोल्डन सैंड जो है उस पर उनको नंगे पैर दौड़ने देना चाहिए। दे शुड बी गिवन द अपॉर्चुनिटी टू स्टडी द हिस्ट्री ऑफ दोज लीजेंड्स हुज हिस्ट्री इज प्रिंटेड ऑन वाइट एंड ग्रीन पेजेज, और उनको ये पढ़ने देना चाहिए मतलब इन टू बुक्स द वाइट एंड ग्रीन लीव्स ओपन हिस्ट्री दियर हुज लैंग्वेज इज़ द सन, और उनको जो है जो गोल्डन सन मीन्स क्या होता है कि यहाँ पर गोल्डन वर्ल्ड में जो एक सुनहरे अक्षरों में जो हिस्ट्री लिखी गई है वाइट और ग्रीन पेजेस पर, उनको उसे पढ़ाना चाहिए कि जो है कैसे पॉवर्टी में लोग आगे बढ़े हैं और कैसे जो है हिस्ट्री में जो है जो सक्सेसफुल लोग हैं उन्होंने क्या क्या संघर्ष किया है, उन्होंने कैसे उनको अवसर मिले हैं, कैसे वो आगे बढ़े हैं, इन सब चीज़ों को जब उनको पढ़ाया जाएगा तब वो उस अवसर को अवेल करेंगे, उसका फ़ायदा उठाएंगे और फिर वो आगे बढ़ेंगे। मतलब इसमें यहाँ पे क्या है कि पोएट इनडायरेक्टली ये कहना चाहता है कि बच्चों को इंस्पिरेशन की, प्रेरणा की ज़रूरत है, जहाँ पर उनके सोसाइटी में जैसे जो सक्सेसफुल लोग हुए हैं अगर उनको उन सारी चीज़ों के बारे में बताया जाएगा और पॉवर्टी के बारे में बताया जाएगा और फिर कैसे संघर्ष करके लोग आगे बढ़े हैं, तो डेफिनेटली वो क्या होगा कि इन सारी चीज़ों से बाहर आ पाएंगे, नहीं तो क्या होगा कि वो अपना बर्बाद होंगे और इस शहर को भी बर्बाद कर देंगे, क्योंकि वो उचित अवसर के बारे में नहीं जानते कि उनको किस तरह से इस अवसर का लाभ उठा करके आगे बढ़ना है। तो दिस वॉज टोल्ड इन द लास्ट पैसेज, यही जो है इस लास्ट पैसेज में बताया गया है। लेट्स डिस्कस द लिटरेरी डिवाइसेज यूज्ड इन द स्टैंजाज, जो ये डिफरेंट स्टैंजाज है, फोर स्टैंजाज हैं, यहाँ पे कौन कौन से लिटरेरी डिवाइसेज यूज़ की गई हैं, लेट्स डिस्कस दैट, चलिए इसको डिस्कस कर लेते हैं। इन द फर्स्ट स्टैंजा, जैसे कि मैंने आपको बताया कि फार फार जो है वो ट्वाइस यूज़ किया गया है, इट इज़ अ डिवाइस ऑफ रेपिटेशन, एक लिटरी डिवाइस रेपिटेशन का यूज़ किया गया टू स्ट्रेस ऑन द डिस्टेंस, जिसमें जो है डिस्टेंस को स्ट्रेस किया गया कि वो बहुत बहुत ज़्यादा दूर हैं किससे, मतलब एनर्जी से, गस्टी वेव्स क्या शो कर रहे हैं यहाँ पे, एनर्जी मतलब तो ऊर्जा से वो क्या है बहुत ही ज़्यादा दूर है। और फिर यहाँ पे सेकंड लाइन में क्या किया गया है कि जो सिमली है, चिल्ड्रन आर कंपेयर्ड विद द रूटलेस वीड, रूटलेस वीड मीन्स होता है लाइक रूटलेस वीड, मतलब जो अनवांटेड प्लांट्स हैं, तो बच्चों को कंपेयर किया गया है रूटलेस वीड से बाय यूजिंग लाइक एज सो लाइक, इस तरह के जो वर्ड्स होते हैं जहाँ पर दो चीज़ों को कंपेयर किया जाता है, इन सब शब्दों को जोड़ने के बाद
तो वहाँ पर कौन सी डिवाइस होती, सिमली होती है। तो दो अलग अलग चीज़ों को कंपेयर किया गया विद द वर्ड लाइक, लाइक का यूज़ करके कंपेयर किया गया है। तो यहाँ पर कौन सी डिवाइस है, सिमली है। मेटाफर कहाँ पे होता है कि जहाँ पर सो लाइक एज लाइक इन सारे वर्ड का यूज़ नहीं होता और दो अलग अलग चीज़ों को कंपेयर किया जाता है, वहाँ पे कौन सी डिवाइस होती है, मेटाफर होती है। वाई इज कंपेयर्ड विद पेपर एज ही इज थिन, वाई को जो है पेपर से कंपेयर किया गया जैसे कि वो इतना पतला है, इसलिए यहाँ पर कौन सी डिवाइस है, मेटाफर है। सो दिस वॉज इन द फर्स्ट स्टैंजा। मूविंग टू द सेकेंड स्टैंजा, द लिटरेरी डिवाइसेज विच आर यूज्ड हियर, जैसे कि यहाँ पर वॉल्स आर डिस्क्राइब्ड टू बी डल एज सोर क्रीम, तो यहाँ पे एज सोर क्रीम वॉल्स यहाँ पर यूज़ किया गया है। तो ऑन सोर क्रीम वॉल्स, तो यहाँ पर कोई एज और लाइक वर्ड का यूज़ नहीं किया गया है और वॉल को जो है क्रीम मतलब डल बताया गया है, जैसे कि क्रीम कलर होता है, येलोइश कलर होता है। तो यहाँ पर कौन सी डिवाइस है, मेटाफर है। और यहाँ पर एक मेटाफर और भी यूज़ किया गया है, द फ्यूचर ऑफ द किड्स इज डिस्क्राइब एज लिमिटेड, बच्चों का जो फ्यूचर है, नैरो स्ट्रीट सील्ड विद अ लीड लेड स्काई, तो नैरो स्ट्रीट सील्ड विद अ लेड स्काई, तो यहाँ पर क्या है कि ये बच्चों का जीवन है, बच्चों का जीवन क्या है, बिल्कुल संकीर्ण हो गया है, बिल्कुल नैरो हो गया है और उसमें कैसी डार्कनेस है, लाइक अ लेड स्काई, जो क्या है कि स्टारलेस और मूनलेस जो स्काई होता है उस तरह से अंधेर, मतलब बिल्कुल डार्क में है इनका जीवन। तो इनके जीवन को कंपेयर किया गया है टू द नैरो स्ट्रीट, सील्ड नैरो स्ट्रीट एंड विद द लेड स्काई, सो देयर इज अ डिवाइस ऑफ मेटाफर, इसलिए इस लाइन में क्या है, मेटाफर का यूज़ किया गया है। वी आर ऑल्सो फाइंडिंग द एसोनेंस, द रिपीटेशन ऑफ वॉवल साउंड इन द वर्ड्स बैलेड फ्लावरी और टैरोलीज वैली, इन दोनों वर्ड में जो है ई ई साउंड का यहाँ पर रिपीटेशन हो रहा है, ई साउंड का रिपीटेशन हो रहा है, सो देयर इज अ डिवाइस ऑफ एसोनेंस। अगेन रिपीटेशन का यूज़ किया गया है यहाँ पर लास्ट लाइन में, फार फार टू ले एम्फेसिस, एक दबाव डालने के लिए यहाँ पर फार फार का यूज़ किया गया है। और एल्यूजन का भी यूज़ हुआ है यहाँ पर, एल्यूजन मीन्स क्या होता है कि दैट रेफर टू अ वेल नोन पर्सन, जब किसी एक चीज़ को जो है किसी एक फेमस चीज़ से या फेमस प्लेस से जो है रेफ़र किया जाए तो वहाँ पर डिवाइस कौन होती है, एल्यूजन का यूज़ होता है। तो यहाँ पे शेक्सपियर्स हेड, टैरोलीज वैली, तो जो क्लासरूम में पिक्चर्स लगी हैं तो वहाँ पे बताया जा रहा है कि क्लासरूम इज़ द सोर्स ऑफ नॉलेज, क्लासरूम क्या एक सोर्स ऑफ नॉलेज है, वहाँ पे ये सारे रिसोर्सेज हैं जहाँ पर शेक्सपियर के बारे में बताया गया है और मैप के बारे में दिया गया है, ट्रायलीज वैली वहाँ पे पिक्चर्स लगी हुई हैं। तो ये क्या है कि एल्यूजन है, दैट इज़ रेफरिंग टू अ पर्सन और प्लेस, एक पॉपुलर पर्सन और प्लेस को रेफर कर रहा है कि क्लास कितनी यूज़फुल है, लेकिन बच्चे जो है उस पर ध्यान नहीं दे रहे, तो देयर इज़ अ डिवाइस ऑफ एल्यूजन। मूविंग टू द नेक्स्ट स्टैंजा, द थर्ड स्टैंजा, यहाँ पे जो डिवाइसेस यूज़ की गई हैं, देयर होम्स आर वेरी स्मॉल लाइक होल्स, तो यहाँ पर उनके जो घर हैं वो क्या है, दे आर वेरी स्मॉल लाइक होल्स, वो क्या है कि होल्स की तरह से हैं, मतलब बहुत ही नैरो हाउसेज हैं वहाँ पर। तो यहाँ पर कौन सी डिवाइस यूज़ की गई है फॉर देयर हाउसेज, यहाँ पे थर्ड लाइन में, स्लाइली टर्न इन देयर क्रैम्ड होल्स, तो दे फॉर लिव्स दैट स्लाइली टर्न इन देयर क्रैम्ड होल्स, तो इट इज़ ऑल अबाउट देयर हाउस, ये उनके घर के बारे में है, एंड विदाउट मतलब उनके हाउस को जो है लाइक और एज वर्ड के बिना ही जो है कंपेयर किया जा रहा है, लाइक क्रैम्ड होल्स, एक क्रैम्ड होल्स की तरह से। तो हियर इज़ अ डिवाइस ऑफ मेटाफर, यहाँ पे मेटाफर डिवाइस का यूज किया गया है। और इन द थर्ड स्टैंजा लास्ट फोर्थ लाइन, थर्ड स्टैंजा के लास्ट फोर्थ लाइन में जहाँ पर दिया गया है कि ऑन देयर by bones and spectacles of steel with mended glass like bottle bits on stones, तो यहाँ पर जो spectacles हैं, जो spectacles का जो steel है, that is mended with glass, वो glass का बना हुआ है, कांस का बना है, like bottle bits on stones, तो like bottle bits on stone, जैसे कि क्या होते हैं bottle के bits होते हैं ऑन स्टोन्स, तो जो glasses हैं जो जिससे spectacles को repair किया गया है वो कैसा है कि लाइक बॉटल बिट्स ऑन स्टोन, जैसे कि बॉटल बिट्स होते हैं स्टोन पर, वैसे ही जो है उसको जो है बनाया गया है। तो यहाँ पे कंपैरिजन किया जा रहा है और बाय यूजिंग द वर्ड लाइक, सो ही इज़ अ डिवाइस ऑफ सिमली, यहाँ पे सिमली का यूज़ किया गया है। वी आर ऑल्सो फाइंडिंग अनदर डिवाइस, एलिट्रेशन,
वी आर फाइंडिंग फ्रॉम फॉग, यहाँ पे फ्रॉम फॉग का जो यूज़ किया गया है, देर इज अ साउंड, देर इज अ रिपीटिशन इन द फोर्थ लाइन, बिगिनिंग की फोर्थ लाइन में, फ्रॉम फॉग टू एंडलेस नाइट, यहाँ पे एफ साउंड रिपीट हो रहा है, देर इज अ यूज ऑफ एफ साउंड, देर इज अ डिवाइस ऑफ एलिट्रेशन, इसलिए यहाँ पर कौन सी डिवाइस है, एलिट्रेशन का यूज़ किया गया है. इन द लास्ट स्टैंजा इफ यू लुक एट द लास्ट सेकेंड लाइन, तो लास्ट सेकेंड लाइन में वहाँ पे रन नेक्ड इन टू बुक्स एंड वाइट एंड ग्रीन लीव्स ओपन, तो यहाँ पे क्या है कि बुक्स एंड नेचर आर एक्सप्रेस इन फॉर्म ऑफ वाइट एंड ग्रीन लीव्स, तो बुक्स और नेचर को एक्सप्रेस किया गया है, बुक्स को वाइट से और नेचर को ग्रीन लीव्स से जो है एक्सप्रेस किया गया है. तो द वाइट ग्रीन लीव्स ओपन, तो बुक्स जो है वो वाइट है जो कि ओपनड है बच्चों के लिए, फील्ड जो है वो ग्रीन फील्ड्स हैं वो भी बच्चों के लिए ओपनड हैं, तो यहाँ पर उनको डायरेक्टली कंपेयर कर दिया गया है, जबकि वाइट और ग्रीन वो एक कलर है और बुक जो है एक अनदर चीज़ है और ग्रीन फील्ड्स वो एक अनदर जो है थिंग्स हैं, दोनों को जो है विदाउट यूजिंग लाइक एज सो, इन सारे वर्ड का बिना यूज किए उनको डायरेक्टली कंपेयर किया जा रहा है, सो देयर इज अ डिवाइस ऑफ मेटाफर. एंड वी आर ऑल्सो फाइंडिंग वन मोर डिवाइस एनाफोरा इन द लास्ट थर्ड एंड सेकेंड लाइन. The lines are starting with the same word. जो two consecutive lines हैं वो same word से start हो रही है, run azure, run naked. तो यहाँ पर कौन सी device है, device of anaphora. जब कोई दो line, दो consecutive lines एक same word से start हो तो there is a device of anaphora. तो वहाँ पर कौन सी device होती है, anaphora होती है. This was all about this poem with the difficult word meaning and literary devices and explanation done in English and Hindi. I hope आपको ये समझ में आया होगा.